नौकरी करके घर की सब्जी बदली जा सकती है, तुम्हारे बदन के कपड़े बदले जा सकते हैं, लेकिन जहन में रखना, नौकरी से कभी तुम्हारी जिंदगी नहीं बदली जा सकती। नौकरी को अंग्रेजी में कहते हैं जॉब, और जॉब को उल्टा करने पे बनता है बोझ। तो नौकरी तुम्हारी जिंदगी के लिए एक बोझ है, ये तुम्हें भूखा मरने नहीं देगी और कभी तरक्की करने नहीं देगी। अब कुछ ज्ञानी नीचे कमेंट करेंगे, अगर सारे बिजनेस कर लेंगे तो नौकरी कौन करेगा।